हमारे इलेक्ट्रिशियन भाई अली भाई कुछ कर रहे हैं, पूछते हैं उनसे क्या कर रहे हैं। अली भाई क्या कर रहे हैं? ये गाड़ी का स्लप खोला है। स्लप में कार्बन काफ़ी था, जिस वजह से गाड़ी जो है ना सुबह टाइम स्टार्ट नहीं होती थी। तो अब ये खोला है तो इसके अंदर इतना कचरा है कि क्या बताएं आपको। ये देखिए, ये इसका आर्मेचर के बुरे हालात हैं। अभी इसे ग्रीस करेंगे और इंशाल्लाह स्लप जो है वो ओके हो जाएगा। अली भाई ये ओके हो गया? जी ओके हो गया। हेलो हेलो और कोई बोल हेलो। हाँ जी, मलक साहब।